के लिए। खबर इस बीच लखनऊ से, जहां पर कफ सिरफ मामले में एक और खुलासा हुआ है। एसटीएफ ने बर्खास्त सिपाही आलोक सिंह को निकाला है करोड़ों का यहां पर घर बनाने में जो है नहीं लिया हाउसिंग लोन। ये बड़ी खबर जो इस बीच निकलकर सामने आ रही है। और घर जिस जमीन पर बना है वो आलोक सिंह की पत्नी के नाम पर है। ईडी आलोक सिंह से जेल में पूछताछ करेगी। ये बड़ी खबर जो फिलहाल निकलकर सामने आ रही है और कई बड़े आरोप यहां पर लगते हुए नजर आ रहे हैं। करोड़ों का घर जो है वो आलोक सिंह के द्वारा बनवाया गया है। लेकिन बड़ी बात यहां पर यह है कि एक सिपाही की नौकरी करने वाले व्यक्ति के द्वारा ना ही कोई लोन लिया गया, ना ही कुछ उधार लिया गया। इस बीच हमारे सहयोगी सिद्धार्थ प्रताप सिंह जुड़े हैं, रुक करेंगे इन्फॉर्मेशन के उनका। सिद्धार्थ, क्या जानकारियां फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर मिल पा रही है? क्योंकि एसटीएफ लगातार इस कफ सिरफ का जो पूरा कांड है, इसके जो भी सरगना है, उनके ऊपर कार्रवाई अमल में ला रही है। देखिए, बिल्कुल कफ सिरफ कांड में एक बड़ा चौंकाने वाला खुलासा है। आलोक सिंह जो बर्खास्त सिपाही है, उसके घर जो बना है उसमें हाउसिंग लोन तक नहीं लिया गया है। जो जमीन है वो उनकी पत्नी के नाम है। लेकिन बड़ा सवाल ये उठता है कि करोड़ों का घर आपने बना लिया और आपने लोन तक नहीं लिया, हाउसिंग लोन तक नहीं लिया है। कहीं ना कहीं ये बड़ा खुलासा हुआ है। अब इसको लेकर जो सीबीआई जल्द ही कहीं ना कहीं ईडी पूछताछ कर सकती है जेल में आलोक सिंह से, और उनकी पत्नी से भी पूछताछ हो सकती है। अब बड़ा सवाल लगातार ये उठ रहा है कि आप घर बना लिए और जमीन भी करोड़ों की है, और वो 5 इलाका आता है, 5 इलाकों में तरीके से हवेली नुमा मकान बना लिया और 1 रुपए भी कहीं भी कोई भी लोन नहीं लिया, किसी बैंक से लोन नहीं लिया गया। जो प्रारंभिक जांच में निकलकर सामने आया, ये निकलकर सामने आया। अब सवाल होंगे, जल्द ही ईडी आलोक सिंह से पूछताछ कर सकती है। 2016 में आलोक सिंह की बर्खास्तगी कर दी जाती है। बर्खास्तगी के बाद उसका जो कारोबार है वो बहुत तेजी से फलता फूलता है और उसने करोड़ों का घर बनाया। और जो तरीके से सूत्रों के हवाले से खबर निकलकर सामने आ रही है कि बर्खास्त होने के बाद उसने घर बनाया। आप समझ सकते हैं एक सिपाही की क्या तनख्वाह होगी और इस कहां से इतना पैसा है। इस काली जिस तरीके से खबरें निकलकर सामने आ रही, पूरी तरीके से जो साम्राज्य है वो काली कमाई से बनाया गया था। अब उसकी काली कमाई रडार पर है ईडी के, और अब उससे सवाल होंगे। जल्द ही उनकी पत्नी से भी पूछताछ हो सकती है। और सूत्रों के हवाले से जो खबर निकलकर सामने आ रही है कि हाउसिंग लोन्स तक नहीं कराया गया है, ना 1 रुपए किसी बैंक से लोन नहीं है। अब से आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी कमाई और काली कमाई जिसे कहा जाता है। तो काली कमाई से इस साम्राज्य को बनाया गया था। जल्द ही इस साम्राज्य पर अब ईडी पूछताछ करेगी कि बताइए आपने साम्राज्य कैसे बनाया, कौन कौन आपके मददगार है, कौन कौन लोग हैं जो आपकी मदद करते थे, कहां से इतना पैसा आया। और वो पास इलाका है। अगर जब आपने देखा होगा, लगातार जब हम लोग दिखा रहे थे ग्राउंड जीरो से, तो दिखा रहे थे वो मकान ऐसा नहीं है, करीब 6-5 तल्ले का मकान है। और चाहे सजावट की बात कर लें, वो भी विदेशों से सामान मंगाए गए। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से काली कमाई की गई और इस मकान को बनाएगा। अब आलोक सिंह की जो है मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं और उनकी पत्नी से भी जल्द पूछताछ हो सकती है। जी अभिषेक। जी बिल्कुल, जाहिर तौर पर सिद्धार्थ, जिस तरीके से आपने जानकारियां दी हैं, पूरे मामले को लेकर लगातार जांच पड़ताल जारी है। सिद्धार्थ, दूसरी ओर अगर जमीन को लेकर बात करें तो इसको लेकर क्या जानकारियां मिल पाई? जिस तरीके से जिक्र किया गया कि आलोक सिंह जो सिपाही हैं उनके पत्नी के नाम पर जमीन है, जमीन खरीदी कब गई थी, क्या इसको लेकर कोई अपडेट मिल पाई है? देखिए, आपको बता दें कि 2016 के बाद जब ये बर्खास्त हुआ है, जो सूत्रों के हवाले से हमें जानकारी निकलकर सामने आई कि उस बाद इतने जमीन खरीदा। अब आप समझ सकते हैं बर्खास्त होने के बाद जब आपका आय का साधन बंद हो जाता है, अगर किसी की नौकरी छूट जाती है तो उसका क्या होता है, वो कहीं ना कहीं क्या मकान बना लेता है। तो साफ साफ ये दिख रहा है कि काली कमाई है। इतने बड़ा मकान बना लेना, इतना बड़ा साम्राज्य बना लेना और कहीं ना कहीं जमीन खरीद लेना, इतने महंगे इलाके में जमीन खरीद लेना, तो कहीं ना कहीं काली कमाई है। क्या बर्खास्त होने के बाद इतने बड़े साम्राज्य को खड़ा कर देना, ये सब इशारा करता है कि पूरी तरीके से काली कमाई। देखिए, जो लोग हैं मददगार, वो भी उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। जो मददगार है उनके खिलाफ भी जल्द कार्रवाई हो सकती है। जिस तरीके से सूत्रों के हवाले से खबर निकलकर सामने आ रही, कई सफेद पोस्ट भी रडार पर हैं। ये अभिषेक, उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। ये बिल्कुल सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा था कोई बख्शा नहीं जाएगा। और देखिए, आपको याद होगा कि सीएम ने कहा था आलोक सिपाही सबसे बड़ा सपाही। तो इस तरीके से सीएम ने सीधे बताया था कोई बचेगा नहीं। विधानसभा से बात उन्होंने जब सत्र चल रहा था तो सत्र के दौरान कहा था, और बिल्कुल उसी तरीके से हो रहा है। सबके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है और इसमें लगभग 34 से ज्यादा गिरफ्तारियां, 100 से ज्यादा मुकदमे, ताबड़तोड़ छापेमारी, और लगातार ईडी भी इसको लेकर सख्ती बरती जा रही। जल्द ही ईडी जेल में आलोक सिंह से पूछताछ कर सकती है और उनकी पत्नी से भी पूछताछ की जा सकती है। जी जी सिद्धार्थ, अगर यहां पर एसटीएफ को लेकर बात करें, जांच अधिकारियों को लेकर बात करें, उनका क्या कुछ कहना है? किस तरीके से लगातार जो ये पूरा कफ सिरफ का कांड है, पूरा ये सरगना है, इसको लेकर जांच पड़ताल आगे कैसे बढ़ाई जा रही है? किस तरीके से कई और लोग जो हैं वो रडार पर हैं?
देखिए बिल्कुल आपको बता दें दर पर चीजें जांच की जा रही हैं, लगातार बयान दर्ज किए जा रहे हैं, उसके बाद इस नेक्सस को खंगाला जा रहा है। देखिए पिछले दिनों वाराणसी में गिरफ्तारी, मिर्जापुर में गिरफ्तारी, गाजियाबाद, सोनभद्र, तो सब जगह ताबड़तोड़ गिरफ्तारियां की जा रही, सबसे जब से पूछताछ की जा रही है उसके बाद कहीं ना कहीं एक दूसरे से सब तार जोड़े जा रहे हैं। और तार बिल्कुल सिद्धार्थ, बिल्कुल ठीक कहा आपने कि तार से तार, कड़ी से कड़ी जोड़ी जा रही है और जो भी आरोपी इसमें लिप्त पाया जा रहा है उसके ऊपर एक बड़ी कार्रवाई, कठोर कार्रवाई की जा रही है। बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए और जानकारियों के लिए। खबर दिल्ली से इस बीच, जहां तुर्कमान गेट में बवाल वाला केस है।